Hello students, welcome back. In the last video I have taught you how to transform from active to passive in interrogative in assertive sentence. Today we are going to learn how to transform it in interrogative sentence. Now first of all, interrogative sentence means the sentence which asks some questions. Kuch question kiya jata hai jiske ending mein interrogative sign rehta hai, hai ki nahi? Now I have given two example of interrogative sentence. First one and second one, just look at the format of this sentence. Both the sentence are interrogative because we are noticing that question marks are put there. At the same time, both of them have the formation of interrogative sentence. But one difference you have to notice about their starting. In the first sentence, you will notice that the interrogative sentence starts with the helping verb, with the helping verb. And the second one, it has start with the WH word. So listen very carefully. Why I have written two sentence? Because although they are interrogative sentence, they are having difference in their formation with their starting. When the sentence start with helping verb, that is called yes no type, yes ya no type interrogative sentence. When it is start with WH word, it is called WH type interrogative sentence. Okay, so why it is yes no type? The reason I am telling you, very fun incident. In yes no type kyun hai? If you ask this, have you completed the exercise, you can answer yes ya no. Have you completed the exercise, hum answer de sakte yes mein ya no mein. Isiliye jab helping verb se shuru ho raha hai, iska answer hum log yes ya no mein de sakte, isliye isko kehte yes no type. But in WH8 में देखो, why are you destroying the painting? Yes. Why are you killing? Yes. Why are you crying? Yes. क्या ऐसे आंसर दोगे क्या? लोग पागल हो गया क्या? अरे क्यों रो रहे हो? हाँ. क्यों इसे तोड़ रहे हो? हाँ. So ये जो WH word starting होता है, इसको हम लोग yes no में आंसर नहीं दे सकते, इसलिए इसको कहते हैं WH type. और जो helping verb से शुरू होता है उसको कहते हैं yes no type. Why I have told you this? Because for transforming in assertive, from interrogative active to interrogative passive, we are having different rules, but just keep it in your mind. So two sentences I have given to you. Okay, now before starting, I would ask you about the formation of interrogative sentence, how we transform the interrogative sentence into assertive sentence. Ye hame janna padega. Dekho, ye interrogative sentence hai. Agar main tumhe bolu, tumhe main step by step main sikhaunga. ठीक है, इसको हमें क्या करना है, मैं तुम्हें बोलूंगा इसको कुछ और भी ग्रामेटिकल चीज जरूरी है. क्या इंट्रोगेटिव है, इसको एसर्टिव सेंटेंस में ट्रांसफॉर्म इट इनटू एसर्टिव सेंटेंस. क्या होगा, देखो ये जो हेल्पिंग वर्ब होता है ये सब्जेक्ट के बाद चला जाता है ना, एसर्टिव बन जाता है. देखो क्या था, यू हैव कंप्लीटेड द एक्सरसाइज, दिस इज द फुल स्टॉप. देखो एसर्टिव सेंटेंस है कि नहीं है, यू हैव कम्प्लीटेड द एक्सरसाइज. सो कीप इट इन योर माइंड कि हम जब इंट्रोगेटिव से एसर्टिव ट्रांसफॉर्म करते हैं, हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट के बाद, देखो यू सब्जेक्ट यहाँ पे आ गया और हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे आ गया. क्यों? द रीजन इज दैट नाउ इट इज ईजी फॉर यू टू ट्रांसफॉर्म इट इन टू पैसिव वॉइस. वही रूल्स है. ये क्या है, ऑब्जेक्ट है. ये क्या है, सब्जेक्ट है. हो गया ना, ऑब्जेक्ट आ जाएगा सब्जेक्ट के जगह में. थर्ड स्टेप में हम क्या करेंगे, देखो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट में आ जाएगा ना, तो क्या होगा, द एक्सरसाइज इधर आ जाएगा और इधर क्या आ जाएगा, बाय यू आ जाएगा ना. देखो ट्रांसफॉर्म इजी हो जाएगा, इसका थर्ड फॉर्म ऑलरेडी लिखा हुआ है, कंप्लीटेड है ना. उससे पहले क्या था, हैवेज था, तो एक्सरसाइज के साथ हैज लगेगा और मैंने बताया था परफेक्ट टेंस में बिन लगता है, तो द एक्सरसाइज हैव बिन कंप्लीटेड बाय यू. देखो ट्रांसफॉर्म हो गया ना, लेकिन हमारा आंसर क्या होगा, फोर्थ स्टेप में जो आएगा दैट विल बी आवर आंसर. कैसे, हमें इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन पूछा गया था, तो हमें आंसर इंट्रोगेटिव सेंटेंस में ही देना है ना, है कि नहीं. सो क्या करना है, मैंने जो स्टेप यहाँ पे बताया था कि इंट्रोगेटिव से एसर्टिव बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट के बाद लेके जाओ, उसी तरह एसर्टिव को इंट्रोगेटिव बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस हेल्पिंग वर्ब को सेंटेंस के पहले लेके चले आओ. ओके, पुट दिस हेल्पिंग वर्ब एट द बिगिनिंग. व्हाट विल बी, हैज
द एक्सरसाइज बीन कंप्लीटेड बाय यू? नाउ इट विल बी क्वेश्चन मार्क. देखो आई हैव टोल्ड यू टू फॉलो स्टेप. पहले जो था उसको एसर्टिव में, एसर्टिव के बाद उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया पैसिव वॉइस में, फिर हमने आंसर बना दिया. लेकिन तुम्हारा आंसर कौन सा ये है? ये तो बीच का दो जो हमने करवाया तुम्हें, ये तुम्हारे हेल्प के लिए. एट द बिगिनिंग, पहले पहले जब तुम ट्रांसफॉर्म करोगे तब ये चार स्टेप करके बनाना शुरू करो. जैसे देखो तुम कंप्लीटली सीख जाओगे ना, तुम डायरेक्ट स्टेप से आंसर में आ जाओगे कि हमें पता है ये है ये है, है कि नहीं. सो दिस इज द वे. इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप अगर तुम ट्रांसफॉर्म करोगे, देयर विल नॉट बी एनी चांस, 0% चांस रहेगा इंट्रोगेटिव में गलत होने का, कोई चांस रहेगा ही नहीं. बट जब तुम सीखने लगोगे तब तुम डायरेक्ट इस जगह में आ जाओगे. ओके, इन द सेकेंड वन ऑल्सो देखो डब्ल्यू एच टाइप है. नाउ व्हाई आई हैव टोल्ड यू अबाउट डब्ल्यू एच वर्ड को कभी हम लोग बदल नहीं सकते, ये हमेशा अपनी जगह में रह जाते, इसको बदल नहीं सकते. तो मान के चलना है हमें डब्ल्यू एच वर्ड इस सेंटेंस में है नहीं. क्या है? आर यू डिस्ट्रॉइंग द पेंटिंग? तो हमें वही करना है. देखो क्या होगा, और हेल्पिंग वर्ब इसके बाद चला जाएगा. क्या हो जाएगा? यू आर डिस्ट्रॉइंग द पेंटिंग, है कि नहीं? दिस इज फुल स्टॉप सेंटेंस. इसको ट्रांसफॉर्म, पेंटिंग ऑब्जेक्ट था, सब्जेक्ट में आ जाएगा, है कि नहीं? तो क्या होगा? द पेंटिंग, पेंट क्या, बाय यू इधर चला जाएगा, बाय यू चला गया. डिस्ट्रॉइंग, डिस्ट्रॉय का थर्ड फॉर्म हमेशा मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म इस्तेमाल करना है. तो डिस्ट्रॉइंग का क्या हो जाएगा? डिस्ट्रॉयड, डिस्ट्रॉयड थर्ड फॉर्म. उससे पहले प्रेजेंट कंटिन्यूअस में था तो इज एमरमा से ही, पेंटिंग क्या है? सिंगुलर है, तो क्या लगेगा? इज लगेगा, इज. अब देखो कंटिन्यूअस में मैंने बोला था एक अलग सा चीज़ क्या होता है, बीइंग. द पेंटिंग इज बीइंग डिस्ट्रॉयड बाय यू. ये हो गया सेकेंड स्टेप. अब आंसर क्या होगा हमारा? क्या होगा? सेव इस हेल्पिंग वर्ब को पहले लेके चले आओ.